रिंगटोन बदलने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना होगा। देखिए, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको सर्च करना होगा रिंगटोन। रिंगटोन सर्च करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। देखिए, कॉल अलर्ट रिंगटोन पर क्लिक कीजिएगा आप। उसके बाद फिर से रिंगटोन पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे जो रिंगटोन है आप देख सकते हैं। आप जो भी आपको अच्छी लगे आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर आपको कोई म्यूज़िक सॉन्ग की रिंगटोन लानी तो सॉन्ग की भी लगा सकते हैं। जिस पर क्लिक कीजिएगा वही लग जाएगी, आप देख सकते हैं। देखिए, बदल चुके रिंगटोन। थैंक यू सो मच।